Hi everyone, since your UGC NCLAT exam is coming on June 2019, so we have come up with a new strategy for you, that is daily mock test papers, and we're going to solve mock test papers for you from each topic. Hum daily aapke liye 5 questions solve karne wale hain with proper explanation so that aapka score acha ho, aapke UGC ke exam mein paper 1 mein aapke marks acche hain. And today is the first day of our mock test papers, and we have also made Telegram groups and WhatsApp groups for UGC NTA NET for further quiz, jahan par humne bahut sare quiz start kare hain. Morning mein hamara ek quiz hota hai and sham ko hamara ek quiz hota hai, jinme 10 questions hum dete hain and hamare students solve karte hain. And we have got a lot of good reviews on our group, so you can also join those groups and aapko link mil jayega aapki screen mein right side mein for those groups. So let's start the video. So your first question is, what type of research needs immediate application? Wo kaun si research hai jisme immediate application ki zarurat padti hai? If you have read these things carefully, agar ye cheeze aapne padhi hain, types of research, method of research, which are very important for your UGC NTA NET exam. Har saal exam mein 2 questions zarur aate hain from types of research, from method of research. They basically ask from your definitions. They basically ask from the definitions. So, yahan par agar dekha jaye, question is immediate application. This is a clear-cut definition of the action research. If you see, in action research, it is always used for immediate application for immediate solutions. Action research का use ही इसलिए होता है कि जो immediate problems आई हैं, immediate जो कुछ भी हुआ है, कोई incident हुआ है, उनके लिए जब solution चाहिए होता है, most accurate, you use action research. It is not experimental research, it is not objective research, it can't be applied research, it is only action research. And if you see, जब भी question action research या फिर applied research और experimental research, मेरा मतलब है जब भी क्वेश्चन टाइप्स ऑफ रिसर्च से आएगा, मेथड्स ऑफ रिसर्च से आएगा, दे ऑलवेज आस्क फ्रॉम द डेफिनेशन ऑफ दैट रिसर्च. सो यू हैव टू कीप इन माइंड व्हाट देयर मीनिंग इज. क्या मीनिंग है एक्शन रिसर्च का, क्या मीनिंग है एक्सपेरिमेंटल रिसर्च का. फॉर एग्जाम्पल, एक्सपेरिमेंटल रिसर्च इज अबाउट लेबोरेटरी रिसर्च. इट इज अबाउट हाउ इट कंट्रोल द वेरिएबल्स. सो दिस वॉज अबाउट द types of research. So what jo aapka first question tha, it talked about action research which needs immediate application. So isse hum kya samajhte hain, that types of research and methods of research padhna bahut zaruri hai for UGC NTA NET exam. Now the next question is, what type of research include law of single variable? कौन सी रिसर्च है जिसमें लॉ ऑफ सिंगल वेरिएबल होता है? ये क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है, विच रिसर्च इज ऑल्सो कॉल्ड लॉ ऑफ सिंगल वेरिएबल. सो फॉर दिस क्वेश्चन, दिस इज ऑल्सो अगेन फ्रॉम टाइप्स ऑफ रिसर्च. ये क्वेश्चन फिर से कहाँ से आया है? टाइप्स ऑफ रिसर्च. सो यहाँ पर अगर देखें तो फॉर योर यूजीसी एनटीए नेट एग्जाम, टाइप्स ऑफ रिसर्च इज वेरी इंपॉर्टेंट. यू हैव टू स्टडी दीज थिंग्स वेरी केयरफुली, दैट टाइप्स ऑफ रिसर्च की जो डेफिनेशंस हैं, उनके जो एग्जाम्पल्स हैं, दैट आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर पेपर 1. सो यहाँ पर अगर देखें, इसका क्लियर कट जो आंसर है, दैट इज एक्सपेरिमेंटल रिसर्च. एंड वाई एक्सपेरिमेंटल रिसर्च? बिकॉज इन एक्सपेरिमेंटल रिसर्च यू कैन कंट्रोल द वेरिएबल्स. एंड अब आप सोच रहे होंगे, हाउ कंट्रोलिंग द वेरिएबल्स इज रिलेटेड टू लॉ ऑफ सिंगल वेरिएबल. सो इन एक्सपेरिमेंटल रिसर्च, जब यहाँ पर कंट्रोल किया जाता है वेरिएबल्स को, उनको कंट्रोल इसलिए किया जाता है सो दैट यू कैन सी द इफेक्ट ऑफ ओनली वन वेरिएबल. इफ यू हैव 5 वेरिएबल, फॉर इंस्टेंस ए बी सी डी ई, टू सी द इफेक्ट ऑफ ए यू विल कंट्रोल द अदर 4 वेरिएबल्स. दे विल रिमेन कॉन्स्टेंट, दे विल रिमेन कॉन्स्टेंट. सो कंट्रोल्ड भी बोला जाता है एंड कॉन्स्टेंट भी बोला जाता है, प्लस लॉ ऑफ सिंगल वेरिएबल भी बोला जाता है. सो नाउ यू कैन इजीली गेट इट व्हाई एक्सपेरिमेंटल रिसर्च इज आल्सो कॉल्ड एंड व्हाई इट आल्सो इंक्लूड्स लॉ ऑफ सिंगल वेरिएबल. बिकॉज आप सिंगल वेरिएबल का इफेक्ट देखते हैं यहाँ पर, एंड बाकी वेरिएबल्स कंट्रोल्ड रहते हैं, बाकी वेरिएबल्स कॉन्स्टेंट रहते हैं. सो इट कांट बी डिस्क्रिप्टिव रिसर्च, जहाँ पर कंट्रोल नहीं किया जा सकता वेरिएबल्स को. इन डिस्क्रिप्टिव रिसर्च एंड इन एक्सपोज फैक्टो रिसर्च यू कैन नॉट कंट्रोल द वेरिएबल, सो दे कांट बी लॉ ऑफ सिंगल वेरिएबल. एंड इन एक्शन रिसर्च ऑल्सो इट कांट बी. सो द क्लियर कट आंसर इज एक्सपेरिमेंटल रिसर्च. नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज रिसर्च एथिक्स.
में क्या इंक्लूड नहीं होता है. रिसर्च एथिक्स डज नॉट नीड. रिसर्च एथिक्स अगेन वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक फॉर यूजीसी एनकैट एग्जाम. एवरी ईयर यू हैव 1 to 2 क्वेश्चंस फ्रॉम रिसर्च एथिक्स. एंड नाउ अब तो बल्कि एग्जाम 7 days होने लग गया है, तो देर इज अ पॉसिबिलिटी 3-4 क्वेश्चन और 2-3 क्वेश्चन रिसर्च एथिक्स से जरूर आएंगे. सो फॉर रिसर्च एथिक्स you have to study the features very carefully, that research ethics ke features kya kya hain, whenever and research ethics ko kaise use kiya jata hai. For example, when people are doing PhD or they are doing MPhil, they want references and they have to make thesis, they have to make dissertations, and when people are in MA, they have to make project works. And in these things, research ethics are very important because there should be a type of accountability, that is transparency should be there. Then comes integrity. Respect is also there. It should be there. जब भी research ethics की बात आती है, accountability उसमें आ जाता है, objectivity उसमें आ जाता है. तो यहाँ पर clear cut जो answer गलत है, that is subjectivity. Subjectivity can't be a part of research ethics. And obviously when you see there is objectivity, and subjectivity is totally opposite of objectivity, so subjectivity can't be the answer. So here the answer is subjectivity. So again I'm telling you, research ethics, like types of research, are very important for your UGC NT NET exam from research aptitude. Now the fourth question is, which sampling does not come under probability sampling technique? First of all, what is probability sampling technique? Probability mein कोई भी जो यूनिट है, कोई भी जो एक स्पेसिफिक यूनिट है, और कोई भी, इट कैन बी अ पार्ट ऑफ द सैम्पल. प्रोबेबिलिटी मीन्स एवरी यूनिट हैज़ अ चांस ऑफ बीइंग अ पार्ट ऑफ इट. कोई भी सैम्पल का पार्ट हो सकता है. एंड यहाँ पर जो ऑप्शंस हैं, कोटा सैम्पलिंग, क्लस्टर सैम्पलिंग, सिंपल रैंडम सैम्पलिंग, स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग, व्हेन यू सी दीज, फर्स्ट ऑफ ऑल सिंपल रैंडम सैम्पलिंग, यहाँ पर नाम में ही जब रैंडम आ रहा है, यू कैन इजीली गेस ये तो नहीं हो सकता. देन कम स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग, इट इज आल्सो अ पार्ट ऑफ प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग. क्लस्टर सैम्पलिंग इज आल्सो अ पार्ट ऑफ प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग. कोटा सैम्पलिंग कांट बी, बिकॉज इन कोटा सैम्पलिंग यू बेसिकली सैम्पल स्पेसिफिक थिंग्स, यू सैम्पल फ्रॉम स्पेसिफिक पीपल. सो फॉर दिस क्वेश्चन यू कैन से कोटा सैम्पलिंग इज रॉन्ग, बिकॉज इट इज अ पार्ट ऑफ नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग. सो सैम्पलिंग इज अनदर वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक फॉर योर यूजीसी एनटी नेट एग्जाम, जहां पर ये पता होना जरूरी है फर्स्ट ऑफ ऑल प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग क्या है, नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग क्या है, प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग के क्या क्या सैम्पलिंग मेथड्स हैं, नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग के क्या क्या सैम्पलिंग मेथड्स हैं, एंड उन सैम्पलिंग मेथड्स में भी क्या क्या उनके फीचर्स हैं. सो दिस इज ऑल्सो अगेन अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक फॉर योर यूजीसी एनटीए नेट एग्जाम. नाउ द लास्ट क्वेश्चन इज, व्हाट इंक्लूड्स रिमूविंग सैम्पलिंग एरर. नाउ आफ्टर सैम्पलिंग, उसी से जो एक पार्ट जुड़ा है, दैट इज रिमूविंग सैम्पलिंग एरर्स. इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू नो सैम्पलिंग एरर कैसे रिमूव होते हैं, व्हाट आर द वेज टू रिमूव सैम्पलिंग एरर्स. सो व्हेन इट कम्स टू सैम्पलिंग एरर्स, इफ वी सी द ऑप्शंस, अगर हम ऑप्शंस देखें, फर्स्ट ऑफ ऑल इट इज बाय इफेक्टिंग प्री टेस्टिंग. दिस इज ट्रू. प्री टेस्टिंग करके, उसका अच्छे से देख के कि प्री टेस्टिंग में क्या रिजल्ट्स हैं, वी कैन ऑलवेज रिमूव सैम्पलिंग एरर्स. प्री टेस्टिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट. सो ये बिल्कुल सही ऑप्शन है. देन आता है कंट्रोलिंग बायस बाय मेथोडोलॉजीज. ऑल इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू कंट्रोल बायसनेस बाय मेथोडोलॉजीज. वी विल यूज सच मेथोडोलॉजीज जिनसे बायसनेस कम हो, सो दैट सैम्पलिंग एरर भी कम हो जाए. सो दीज टू आर वेरी ट्रू. बाय इफेक्टिंग प्री टेस्टिंग, प्री टेस्टिंग को करना जरूरी है, उससे सैम्पलिंग एरर्स कम होते हैं. देन कम्स योर मेथोडोलॉजीज. ऐसी मेथोडोलॉजीज को यूज करना जहां से बायसनेस कम हो, दैट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. देन कम्स थर्ड वन, बाय सिलेक्टिंग राइट सैम्पलिंग टेक्निक्स. राइट सैम्पलिंग टेक्निक्स को लगाना, इट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. जब भी कोई भी कोई सिचुएशन है, देर इज सम प्रॉब्लम और देर इज सम इंसिडेंट, और यू वॉन्ट सम काइंड ऑफ सैम्पल, यू विल ऑलवेज यूज दैट सैम्पलिंग टेक्निक जिससे जो रिजल्ट है वो एक्यूरेट आए, जिससे मोस्ट परफेक्ट रिजल्ट आए, सो दैट आपकी सैम्पलिंग एरर में सो दैट सैम्पलिंग एरर भी कम हो. सो दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. सो बाय सिलेक्टिंग राइट सैम्पलिंग टेक्निक, राइट सैम्पलिंग टेक्निक विल लीड टू लेस सैम्पलिंग एरर्स. फोर्थ इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट एंड वेरी
True, because selecting specific problems is important. Because when you select some specific problem जो research से relate कर रही है, जो आपकी technique से relate कर रही है, you will get good results. Sampling errors भी कम होंगे. So these four points are true. Then comes by decreasing the sample size. So the fifth point is by decreasing the sample size. This is false. Why? Because when you see sample size, always remember one thing, हमेशा एक चीज़ याद रखिए, जब भी sample size लिया जाता है, जब भी बात होती है sample size की, हमेशा जितना बड़ा sample size होगा, sampling errors उतने कम होंगे. The bigger the sample size, the lesser will be the sampling errors. And जितना sample size छोटा होगा, sampling errors उतने बड़े होते जाएंगे. So ये statement बिल्कुल ही गलत है by decreasing the sample size, because if your sample size is big, your sampling error will be low. So ये fifth जो option है, that is wrong. So यहाँ correct answer हो जाता है first, second, third, fourth, because इसका यही conclusion है that sampling size हमेशा बड़ा होना चाहिए. Big sampling size. It can't be small, because जितना छोटा sample size होगा, result उतना ही खराब निकलेगा, sampling में उतने ही errors आएंगे. So these were the five questions which are very important, and these are basically the five topics, that is research methods, types of research, ethics, research ethics हो गए, fourthly sampling types हो गए, and then sampling errors. These five topics are very important. यहाँ से questions हर साल आते हैं, जिनसे हमेशा इस type के question आएंगे. They will ask you from definitions of research, they may ask you from research ethics features, and they may ask you from types of sampling. So this was our first mock test paper for UGC NTA NET June 2019. We will be coming up with another mock test papers on daily basis. You can also enroll to our courses, जिनका link आपके screen में right side है, where you can easily get PDFs for all the topics for paper 1, that is like research methodology, for ICT, for polity and environment, for higher education, for teaching aptitude. So you can always join these courses. And do not forget to join our Telegram groups and WhatsApp groups, जहाँ पर हम daily basis में quiz लेते हैं, morning and evening, 10-10 questions, which will help you to crack your UGC NTA NET exam, जिनका link right side आपके screen में आ रहा होगा. So thank you for watching the video, subscribe to our channel and press the bell icon. Thank you.